हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी को भी दबा लीजिए मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, आप सभी ने मिश्री का सेवन ज़रूर किया होगा। यह छोटी छोटी हीरे के टुकड़े के जैसी दिखने वाली मीठी चीज़ होती है जो खाने में काफ़ी अच्छी लगती है। दोस्तों, पर शायद कम लोगों को ही ये पता होगा कि मिश्री डाइजेशन के लिए बेहतर होने के साथ साथ हीमोग्लोबिन बढ़ाने तथा एनर्जी बूस्टर के साथ साथ आपको खांसी और गले की खराश से भी छुटकारा दिलाता है। दोस्तों, लंबे समय से आयुर्वेद में मिश्री का इस्तेमाल किया जाता रहा है। दोस्तों, मिश्री में कई ऐसे पोषक तत्व हैं जो इसे खांसी के लिए घरेलू उपचार बनाते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मिश्री के सेवन से होने वाले फ़ायदों का लुत्फ़ नहीं उठाया है तो हम आपको बताने जा रहे हैं कि इसके फ़ायदे क्या क्या हैं। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, चीनी को मस्तिष्क का ध्यान खींचने का एकमात्र तरीका है। यह स्थायी रूप से खांसी को रोक सकती है चीनी, लेकिन लंबे समय के लिए टॉक्सिन सेल्स को साफ करने के लिए हेल्दी डाइट की आवश्यकता होती है जो खांसी और कफ के सामान्य कारण हैं। दोस्तों, आप सभी ये अच्छी तरह से जानते होंगे कि खांसी दो तरह की होती है, सूखी खांसी और गीली खांसी। दोस्तों, गीली खांसी में कफ बनती है और सूखी खांसी में कफ नहीं बनती है। दोस्तों, मिश्री गीली खांसी वाले लोगों को राहत दिलाने में काफ़ी मददगार होती है। दोस्तों, अगर आपको गीली खांसी है और कफ भी बनती है तो आपको मिश्री का सेवन ज़रूर करना चाहिए। मिश्री आपके शरीर को राहत दे सकती है। दोस्तों, मिश्री में कई पोषक तत्व होते हैं जो बलगम को भी दूर करने में मदद करती है। दोस्तों, साथ ही साथ मिश्री आपके गलों को भी आराम देगी। तो दोस्तों, इस तरह करें आप मिश्री का इस्तेमाल। दोस्तों, अगर आपको खांसी है तो आप मिश्री को धीरे धीरे चूसें। यह आपके गले की खराश को कम करेगी। आप सबसे पहले शुगर और काली मिर्च बराबर मात्रा में लें और इसे मिलाकर पाउडर बना लें। दोस्तों, आप रात को सोने से पहले इस पाउडर को लें। दोस्तों, इस मिश्रण को खाते समय आपको एक बात का खास ख्याल रखना है कि आपको पानी नहीं पीना है। दोस्तों, अगर आप इस पाउडर को खाने के बाद पानी पी लेते हैं तो आपकी खांसी और बढ़ सकती है। नंबर 2, दोस्तों, आप एक कटोरे में 2 चम्मच घी लें देसी और इसमें मिश्री के कुछ टुकड़े लें। आप कुटी हुई काली मिर्च और आधा टीस्पून अदरक के टुकड़े लें और इन दोनों को मिलाकर इसे आग पर 2 से 3 मिनट तक पकाएं। अब इसे आप थोड़ा ठंडा कर लें और हल्का गर्म होने पर ही खाएं। ऐसा करने से आपको सर्दी उतर जाएगी। नंबर 3, दोस्तों, चाय में मिश्री और काली मिर्च डालकर इसे रोज़ाना 2 बार पिएं। दोस्तों, मिश्री अस्थायी समाधान हो सकता है, लेकिन दोस्तों अगर आप पुरानी खांसी से परेशान हैं तो आप सबसे पहले डॉक्टर से परामर्श लें, क्योंकि दोस्तों यह शरीर में गंभीर इन्फेक्शन कर सकता है। दोस्तों, आपको आज का हमारा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए और इसी तरह की वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। अगर मुझसे इस वीडियो में कोई गलती हो गई है, मिस्टेक हो गई हो, कोई भूल हो गई हो तो मुझे माफ़ करिए, मुझे कमेंट में बताइए। मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।